अगर यार लड़कियां ऐसे ही करती रही तो अपने बॉयफ्रेंड को रोड पर ही लाकर मानेंगी। दरअसल दोस्तों, इस लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड को आईफोन तो दिलवा दिया था, लेकिन आईफोन का कवर खरीदने के लिए इसके पास पैसे नहीं बचते हैं। तो यह लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को आईफोन दे देता है, तो इसकी गर्लफ्रेंड गुस्से में कहती है, मुझे इसका कवर भी ला कर दो, नहीं तो मैं तुमसे ब्रेकअप कर लूंगी। यह बात सुनकर यह लड़का तो बहुत टेंशन में आ जाता है, क्योंकि इसके पास इतने पैसे तो नहीं थे। लेकिन यह लड़का छोटा मोटा कलाकार होता है, तो यह लड़का अपने घर पर ही एक आईफोन कवर बनाने लगता है। आखिर में इसने ऐसा कवर बनाया जिसको देखकर तो आप भी चौंक जाओगे, लेकिन उसको देखने से पहले जा, मैं तुझे आशीर्वाद देता हूँ। तेरे सारे सपने पूरे करने की जिम्मेदारी मेरी है। तुझे बस मेरे प्रभु का नाम 3 बार लिखना है और वीडियो को लाइक और फॉलो करके तेरे 2 पक्के दोस्त को ये वीडियो भेज दे। तेरे सारे सपने में साकार करूंगा। जय। और देखो आखिर में तो इसने कितना बेहतरीन मोबाइल कवर बनाकर तैयार कर